हेलो गाइस, ये देख सकते हैं कि हम लोग का माल आया हुआ है। ये देखिए पेंट ब्रश है। पेंट ब्रश 1 इंची में आता है। ये पेंट ब्रश होता है, जिसको पेंट करने के लिए ब्रश आता है। ये 1 इंची का ब्रश है। आप लोग देखे होंगे। अकेले वीडियो बनाते हैं इसलिए है ना, यहाँ पे आपको दिखाने नहीं सक रहे हैं। इसको खोलना पड़ेगा। खोल के इसको खोलना पड़ेगा। खोल के आप दिखा सकते हैं। खुल नहीं रहा है। 1 इंची का पेंट ब्रश है ये कंपनी का। और भी देखते हैं क्या माल है आया हुआ है। आप लोग समझ गए होंगे। अच्छा, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें ज़रूर से ज़रूर।